निकल रहे हैं। यहाँ से देखते हैं कहाँ जा रहे हैं हम लोग। यहाँ से निकल चुके हैं हम लोग, देखते हैं कहाँ जा रहे हैं। देखते हैं, फाइनल है करमचट डैम जाना है। पहुँचे नीचे, बस थोड़ा सा। नीचे आएगा, उससे सीधे रोड पकड़ के जाना है। भगवान थे देखते हैं कहाँ से यहाँ से भगवा जाना है। पावर बैंक को चार्ज लगा दें, कैसे जुगाड़ कर दें। तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बैटरी भी लेके जाना। बैटरी डाउन हो गया, कैमरा का डाउन था तो चार्ज किया है, तो पावर बैंक रिचार्ज हो गया। दूर पे आइए तो कम से कम पूरा व्यवस्था के साथ जा रहे हैं। यहाँ से करमचट डैम 1 घंटे का दूरी दिखा रहा है, किलोमीटर तो बस 35-40 के। देखते कितने देर पहुँचते हैं।
लोग फिर उसी मार्केट में आ गए जहाँ से हम लोग नाश्ता करके आगे बढ़े थे। अब यहाँ से देखना है मतलब किस डायरेक्शन में है विक्रम थिएटर। फिर राइट लेना है चरवाहन, वहाँ कहीं है। यहाँ से है 26 किलोमीटर सीधा और अभी होते हुए हैं। पहाड़ कितना ही खूबसूरत लग रहा है देखो इधर। ये सब रोड पे तो आया हुआ है, वेट करते हैं लेफ्ट लेफ्ट।
क्या टाइम